हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय ध्वजा। बच्चों को सर्दी खांसी बहुत हो तो कौन सा खाना देना चाहिए विच इज गोइंग टू हेल्प देम टू रिकवर, फील बेटर। और रूटीन लाइफ में श्रेया हम लोग ये खाना इन्वॉल्व कर सकते हैं क्या, ताकि बच्चों को कफ एंड कोल्ड बहुत कम रहे। मुझे बहुत सारे पेरेंट्स पूछते हैं, श्रेया मेरा बच्चा बहुत ऑफन बीमार पड़ता है, उसको बार बार सर्दी खांसी होता है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं। पहले कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस कर लो। याद रखो कि बच्चों के रूटीन खाने में बहुत ज्यादा आइसक्रीम, बहुत ज्यादा ठंडा पानी, बहुत ज्यादा ठंडी चीजें और रादर सडन टेम्परेचर चेंज वाली चीजें नहीं जानी चाहिए। दूसरी चीजें, बच्चे जहाँ पे सोते हैं वहां पे भी सडन बहुत ज्यादा टेम्परेचर चेंज आइडियली नहीं होना चाहिए। सडनली एसी, सडनली पंखा बहुत ज्यादा ठंडा करके रखा हुआ है, दैट वन थिंग वी शुड बी अवॉइडिंग। एंड लास्ट थिंग, अगर घर में किसी को इन्फेक्शन है या किसी को तकलीफ हो रहा है तो प्रिफरेबली उनको मास्क लगा के घूमने के लिए बोलो, या बच्चों को उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट में जाना अवॉइड करो, ये आपको हेल्प करेगा। चलिए फूड आइटम्स की बात करते हैं। नंबर 1, टर्मरिक। बच्चों की डाइट में हल्दी ऐड करो। डिपेंड्स आपका बच्चा कितना बड़ा है, आप हल्दी दूध दे सकते हो। हल्दी आप लोग थोड़ा सा हनी में डाल के उसका थोड़ा सा पेस्ट करके बच्चे को चटा सकते हो। अगर आपका बच्चा बहुत ही छोटा है, मतलब 6 महीने के अंदर है, तो माँ का दूध निकाल के उसमें जो रॉ हल्दी का स्टिक आता है उसको आप लोग 2 बार घुमा के बच्चे को वो दूध चटा सकते हो। इट्स वेरी वेरी इफेक्टिव बच्चे को अच्छा फील होने के लिए। दूसरा चीज, आप लोग एक्चुअल में हनी, अगर आपका बच्चा 11 महीने प्लस है तो आप बच्चे को हनी चटवा सकते हो। इट्स अ वेरी गुड रेमेडी बच्चों का थ्रोट क्लियर करने के लिए। थर्ड, कीवी। श्रेया खट्टा फ्रूट नहीं देंगे ना, उसे तो सर्दी खांसी बढ़ जाएगी। आइडियली इट्स अ मिथ। कीवी बच्चों को हीलिंग में बहुत कमाल का रोल प्ले करता है। कफ कोल्ड ठीक होने में भी हेल्प करता है और उसको प्रिवेंट करने में भी बहुत ज्यादा हेल्प करता है। फोर्थ वन, पोमोग्रेनेट। आपका बच्चा अगर बहुत छोटा है, 4.5-5 महीने का है, आपने अभी अभी सॉलिड फूड इंट्रोडक्शन किया है, तो आप बच्चे को पोमोग्रेनेट का जूस दे सकते हो या फ्रूट नेट में पोमोग्रेनेट डाल के दे सकते हो, या आप आपके बच्चे को प्रॉपर पोमोग्रेनेट खाने के लिए भी दे सकते हो। डिपेंड्स आपके बच्चे का जो भी उम्र है, बट पोमोग्रेनेट आपको बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है रिकवरी के लिए। फिफ्थ वन, नींबू या लेमन। लेमन इज अ अमेजिंग प्रोबायोटिक। प्रोबायोटिक मतलब ये अदरवाइज भी बच्चों को बीमार नहीं पड़ने देता है। सो यूजुअली ब्राह्मण कल्चर में मैंने देखा हुआ है कि वो लोग खाना खाते वक्त उसको ऊपर 2 ड्रॉप ऑफ लाइम स्प्रिंकल करते हैं। ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, बिकॉज लेमन अगर आप बच्चे की डाइट में ऐड करते हो, ये आप राइट फ्रॉम 6th मंथ बच्चे की डाइट में ऐड कर सकते हो। और हम लोग जिंदा है तब तक लेमन हमारे डाइट में होना चाहिए। तो ये प्रिवेंशन प्लस क्योर दोनों चीजों में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। नंबर 6, हॉट वेजिटेबल सूप्स। ये बहुत ज्यादा हेल्प करता है, बिकॉज सूप्स जो होते हैं वो फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत अच्छा फील करवाते हैं किसी इंसान को। जब भी खाना नहीं जाता है तभी आप लोग बच्चों के लिए मलगतानी सूप ट्राई कर सकते हो, जिसमें बेसिकली राइस, दाल प्लस वेजिटेबल्स ऐसा कॉम्बिनेशन होता है। सो इट्स वेरी वेरी हेल्पफुल। नंबर 7, चिकन स्ट्यू या चिकन स्टॉक। चिकन अपने आप में हीलिंग प्रॉपर्टीज रखता है, तो अगर आप नॉनवेज खाते हो तो चिकन स्ट्यू या चिकन स्टॉक आपके बच्चों को दो, प्रिफरेबली थोड़ा सा वार्म दो, तो इट्स वेरी वेरी इफेक्टिव। बाय द वे सारे रेमेडीज बड़ों के लिए भी काम करता है, सो दे आर वेरी वेरी इफेक्टिव। नंबर 8, गार्लिक। यस, गार्लिक कफ एंड कोल्ड प्रिवेंट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो अगर आप लोग बच्चे को गार्लिक दे सकते हो, सो इट्स इफेक्टिव आपके बच्चों के लिए। एंड लास्टली, आप उसको बच्चों के चीला में डाल के दे सकते हो। रॉ गार्लिक एज सच हम लोग बच्चों को नहीं दे सकते, बट बटर मिल्क में हम लोग डाल सकते हो, चीला पराठा में डाल सकते हैं, सब्जी या दाल में डाल सकते हैं, सूप्स में डाल सकते हो, आप बहुत सारी जगहों पे ये चीज डाल सकते हो। नंबर 9, जिंजर। जिंजर आप ग्रेट करके उसको निचोड़ के उसका 2 ड्रॉप जूस निकाल के भी बच्चों को पिला सकते हो। इट्स अगेन वेरी वेरी इफेक्टिव थ्रोट के हीलिंग के लिए। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा तीखा लग रहा है शायद, तो आप उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल के फिर जिंजर का वो थोड़ा सा जूस बच्चे को दे सकते हो। इट्स गोइंग टू हेल्प योर चाइल्ड एक्सट्रीमली वेल, स्पेशली हीलिंग के प्रोसेस में। एंड लास्ट वन, नंबर 10, कर्ड इज एन अमेजिंग प्रोबायोटिक। आइडियली मुझे आज ही किसी ने बोला, मैं दूध बहुत ज्यादा पीती हूँ लेकिन मैं दही कभी भी नहीं खाती हूँ, एंड आई टोल्ड दैट लेडी एग्जैक्टली द सेम थिंग, कि दही और छाछ आपके बॉडी में प्रोबायोटिक का काम करता है। प्रोबायोटिक मतलब बेसिकली वो आपके बच्चे को कम बीमार होने देता है। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि ये बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है।
सो ये हो गई आपके लिए करीब 10 फूड आइटम्स जिससे बच्चे का कफ एंड कोल्ड अवॉइड होने में हेल्प होगा. बाय द वे ऑल ऑफ यू, आपको ऑब्जर्व हुआ होगा कि अभी आई एम नॉट कमिंग एवरीडे ऑन यूट्यूब फॉर लाइव. सो मैंने आज यूट्यूब के लिए लाइव किया है. टुमारो आई एम डूइंग इंस्टा लाइव. सो आप मुझे ऑल्टरनेट डे यूट्यूब और इंस्टा पे दे सकते हो एंड संडे यू विल बी एबल टू सी मी ऑन फेसबुक लाइव. शायद सेम टॉपिक नहीं, वी आर गोइंग टू अदर टू डिफरेंट टॉपिक्स. तो अगर आप लोग मायदूजा को इंस्टा पे नहीं फॉलो करते तो क्विकली गो ऑन इंस्टाग्राम और मायदूजा को वहां पे फॉलो करो. अगर आप लोग फेसबुक पे फॉलो नहीं कर रहे हो तो गो ऑन फेसबुक एंड फॉलो, बिकॉज वी आर गोइंग टू कवर पेरेंटिंग, बेबी केयर, प्रेगनेंसी, पोस्ट डिलीवरी केयर, ब्रेस्ट फीडिंग, बेबी केयर, सब कुछ जो आपको चाहिए कि जहाँ पे मायदूजा आपको हेल्प कर सकता है. वी लुक फॉरवर्ड टू हेल्प यू ऑल. थैंक यू सो मच. कुछ क्वेश्चंस आए, क्विकली उसके जवाब दे देते हैं. उसके पहले ऑल ऑफ यू जस्ट वेट एंड वॉच. आपको जितना ज्यादा पॉसिबल हो मायदूजा के लाइव्स और ये सब कुछ देखो, बिकॉज आपके लिए 5 दिन का सेलिब्रेशन आ रहा है मायदूजा की तरफ से. लॉट ऑफ फ्री कोर्सेज, फ्री पीडीएफ, लॉट ऑफ डिस्काउंट्स ऑन द प्रोडक्ट. हम लोग बहुत सारी चीजें ऐसे करने वाली है जहाँ पे आप हमारे साथ वन ऑन वन इंटरेक्ट कर सको, बिकॉज मायदूजा का 5th एनिवर्सरी सेलिब्रेशन है. इट्स वेरी बिग थिंग और ये हम सब लोग मिलके मनाएंगे. So let's answer all the questions that have come. दी 6 months कंप्लीट हो गया है. मैं मौसम्बी जूस, कीवी जूस, बीटरूट का जूस दे सकती हूँ क्या? आप दे सकते हो शिवानी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर बच्चे को बाकी का भी खाना बहुत अच्छे से दो. कोकोनट वाटर दे सकते हैं क्या विंटर में? दे सकते हो, बट आपको ऑब्जर्व करना है क्या उससे बच्चे को कफ एंड कोल्ड होता है. मेरा बेबी 10 मंथ्स प्लस का है, अब वो मसाज मत करना अंकिता. क्यों करवाती है? बच्चा बड़ा हो जाएगा वापस मसाज के लिए आ जाएगा. मेरी 11 साल की बच्ची भी हफ्ते में एक बार मसाज करवा के लेती है. इट्स ओके. मसाज अगर नहीं करता है तो गेट देम इनटू स्ट्रेचेस, वो बहुत ज्यादा हेल्प होगा. हीरा डिजिटल बुक कब तक आ गई आपकी? हीरा डिजिटल बुक का फर्स्ट ट्रायल आज शाम को हो गया. सो मोस्ट प्रोबेबली हम लोग कल या परसों में डिजिटल बुक लॉन्च कर देंगे. थैंक यू सो मच हीरा. मुझे पता है आप कितने दिन से डिजिटल बुक की राह देख रहे हो. आ रहा है. मोस्ट प्रोबेबली कल या परसों तक आ जाएगा. मैं अनाउंस भी कर दूंगी जैसे ही वो आ जाता है. हाय मैम, मेरा बच्चा 4 मंथ 15 दिन का है, ब्रेस्ट फीडिंग में ही है, वेट 6.5 kg है, बर्थ. आई रिपीट, किसी को भी मत पूछना मेरे बच्चा इतने महीने का, ये सही है क्या? 5 महीने के बच्चे का वेट डबल होना चाहिए. अगर उसके पहले हो जाता है तो वेरी गुड. मैम मुझे हर्बल पोटली नहीं मिल रही है. सलमान, गो ऑन अमेजोन एंड चेक माई द्विजा हर्बल पोटली, या www.mydvija.com पे जाओ और वहां पे चेक करो, आपको मिल जाएगा. हर्बल पोटली इज गोइंग टू गुड. पता है बहुत अच्छे रिजल्ट दे रही. माय द्विजा के सभी प्रोडक्ट्स के इतने ब्रिलियंट रिव्यूज है, आप सबके प्रेयर्स और विशेष की वजह से. आई थिंक मैं मेरा भी रात को ब्रेस्ट फीडिंग बंद कर रही हूँ, तो अब उसे रात को भूख लगी तो क्या करूँ? पानी देना. भूख नहीं लगती, प्यास लगती. मैं मेरा बेबी का स्टेटस कटा. इतना बड़ा क्वेश्चन लिखा हुआ, कल से मैं सॉलिड में खिचड़ी सत. अगर तुझे पॉसिबल है तो 13 तारीख को, दैट्स कमिंग संडे, सॉलिड फूड इंट्रोडक्शन एंड BLW का कोर्स आ रहा है अपना. ट्राई एंड ज्वाइन दैट कोर्स. ये कोर्स इंश्योर करेगा कि आपका बच्चा अच्छे से खाएगा, इंडिपेंडेंटली खाएगा और सब कुछ खाएगा. ऑल योर वीडियोज आर वेरी हेल्पफुल. थैंक यू प्रिया. हाय मैम, गुड इवनिंग. मेरा बेबी 3 मंथ्स की है, मदर नॉन वेज खा सकते? बिंदास, कोई प्रॉब्लम नहीं है. मेरा बेबी 11.5 मंथ्स का है और वो डॉक्टर ने कहा कि उसको हीमोग्लोबिन कम है. बीटरूट ऐड करो, चिकन ऐड करो, डेट्स ऐड करो, ड्राई फिग ऐड करो. दूध ही आने में प्रॉब्लम हो रहा है, सॉलिड रिफ्यूज कर रहा है. दैट्स नॉर्मल डियर. टीदिंग मायदूजा का पूरा सीरीज देख, विल गिव यू आंसर. और मायदूजा के फ्री वर्कशॉप जो हम लोग करने वाले एनिवर्सरी में, वो पक्का अटेंड करना. वी आर गेटिंग फ्यू ऑफ द एक्सपर्ट्स ऑन द दैट पर्टिकुलर सेशंस, और हम लोग भी हमारे एक्सपर्टाइज आप लोगों के साथ शेयर करें. योर चैनल इज वेरी हेल्पफुल फॉर मेकिंग माय मदर. अंकिता, दैट्स सो स्वीट ऑफ यू. थैंक यू सो मच डियर. आप मेरी फेवरेट हो. थैंक्स शिवानी. हेलो मैम, मेरा बेबी 3 मंथ्स का है, क्या होम रेमेडीज दे सकते हैं विंटर में? सिमरन आप दे सकते हो, बट वही होम रेमेडीज दे सकते हो जिसमें कंजम्पशन नहीं है. सो यू कैन गिव स्टीम. आप मायदूजा का कफ एंड कोल्ड रोल ऑन यूज कर सकते हो. आप हर्बल पोटली यूज कर सकते हो. आप बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क में रॉ हल्दी एक बार घुमा के दे सकते हो. आप बच्चे को लिए आसपास ह्यूमिडिफायर लगा सकते हो. दीज आर अलाउड. Nitish, my baby is 5 and 15 day old. I want to start a solid food journey. Nitish,
www.mydvija.com, courses, live online courses and winning. Enroll करो, we have got amazing enrollment for that particular course. आ जाओ, आपके सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे. ऑटिज्म पे वीडियो है हीरा. We have done the video on autism. चेक कर ले. I had a word with developmental pediatrician जिनके साथ हम लोगों ने पूरा सीरीज किया था. We spoken about this. Thank you so much all of you. आज का पर्टिकुलर लाइव देखने के लिए. Have a great time and bye.